अक्सर आपने देखा होगा कि एसी कोच के विंडो ग्लास ब्लैक और जनरल कोच के विंडो ग्लास व्हाइट और ट्रांसपेरेंट होते हैं, लेकिन दोनों कोच के विंडो ग्लास डिफरेंस बनाने का क्या रीजन है? अगर आप ये सोच रहे हैं कि एसी कोच में बैठे व्यक्ति को कोई भी व्यक्ति बाहर से ना देख पाए इसलिए इसे ऐसा बनाया जाता है, तो आपका आंसर गलत है। दरअसल एसी कोच के विंडो ग्लास में 2 लेयर लगी रहती है, जिसमें बाहर की लेयर ब्लैक होती है और अंदर की लेयर ट्रांसपेरेंट होती है। और एसी कोच के अंदर एक फिक्स टेम्परेचर होता है, और अगर एसी कोच की विंडो ग्लास की जगह जनरल कोच की विंडो ग्लास का उपयोग होगा तो सूर्य से आने वाली किरण ट्रांसपेरेंट ग्लास को पार करके अंदर की ओर आ जाएगी, जिसके कारण अंदर का टेम्परेचर बढ़ जाएगा और फिर एसी कोच जनरल कोच बन जाएगा। इसलिए एसी कोच में ब्लैक ग्लास का ही उपयोग किया जाता है ताकि सूर्य से आने वाली किरणों को ऑब्जर्व कर ले। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब